अस्सलामुअलैकुम। अगर आपके पास भी कोई भी गाड़ी है, इस गाड़ी के अंदर फॉल्ट पता क्या आ रहा है कि जैसे ही हम चलाएं तो ब्रेक के ऊपर पैर रखते हैं तो एक आवाज़ आती है ब्रेक के साथ, अजीब सी, जैसे लोहे के साथ लोहा टच होता है। उस टाइम आपकी गाड़ी में क्या मसला है, या तो डिस्क ख़त्म होगी, टूल ख़त्म होगा, क्योंकि जब डिस्क ख़त्म हो जाती है फिर जो तवा होता है ना उसके साथ लोहे के साथ लोहा लगेगा तो वो आवाज़ करेगा, या टूल लगने वाला होगा या ब्रेक सर्विस होने वाली होगी। तो ये देखें, ये जैसे मैं गाड़ी चला रहा हूँ ना, ये मैंने पाँव रखा तो मुझे हल्की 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 आवाज़, और वो मुझे फील हो रहा है ब्रेक के साथ ना वाइब्रेशन सी फील हो रही है। तो मैं अभी इस गाड़ी को खोलता हूँ और मैं चेक करके आपको बताता हूँ कि क्या टच हो रहा है और क्यों मसला आ रहा है ऐसा कि ब्रेक के साथ हमें आवाज़ आ रही है। ठीक है, तो गाड़ी हम करते हैं बंद। वैसे भी मैं आपको फॉल्ट दिखा देता हूँ, बता देता हूँ कि क्या फॉल्ट है। ये देख लें, इसका व्हील खोलने लगे हैं। तो वैसे भी यहाँ से ना ये देखें नज़र आ रहा है ये वाला ना, जैसे कि लोहे के साथ लोहा टच हो रहा है, ये आपको लगी सी नज़र आ रही, टूल लगने वाला है ये। लेकिन ये फॉल्ट क्यों आया है, अभी इसकी व्हील इसका खोलते हैं और आपको दिखाते हैं कि क्यों आया है, ब्रेक जिस ख़त्म हो गई है या क्या इशू है। इसका ये व्हील खोलने लगे हैं, ये देख लें खोल गया व्हील, और तवे का हाल चेक कर लें, बुरा हाल है। ठीक है, अभी ये इसका खोलते हैं तो आपको दिखाते हैं। निकालो क्या मसला है, ये देख रहे हो डिस्क, ये डिस्क की जो ये पतरी है ना, ये टच हो रही है। डिस्क हमारी बिल्कुल ओके है, ये पतरी क्यों हो रही है जी, सरकार बोलो ना। ये वो उल्टी लगाई है किसी ने। डिस्क उल्टी लगी हुई है जी। ये पतरी उल्टी लगी है। हाँ, ये डिस्क की जो ये हम पतरी है सीधी उल्टी करते हैं। लगी हुई है, लेकिन ये ये एक दफ़ा टूल लगाना पड़ेगा ना, हाँ, तवे को टूल ये ऐसे लगवाना भी पड़ेगा। हाँ जी, ऐसे ये इशू था ये कि बस इसकी जो पतरी है वो उल्टी लगी उल्टी हुई है। लगी थी। तो उल्टी अब लगेगी सीधी होगी तो हमारा मसला हल हो गया। हल हो गया। टायर हम करेंगे फिट, तो इंशाल्लाह गाड़ी का मसला हल हो जाएगा 100%। अभी मैं आपके सामने चलाता भी हूँ। तो किसी भी भाई के पास कोई भी गाड़ी है, मैकेनिकल इंजन ट्यूनिंग करवानी है, सस्पेंशन का काम करवाना है, या कोई भी काम करवाना है, कोई आवाज़ है, कोई भी मसला है, तो आप ऊपर नंबर लिखा हुआ है बायो पे, वहाँ से कॉल कर सकते हैं, वरना गूगल पे आप सर्च कर लें ऑटो आफाक ऑटो इलेक्ट्रिशियन, तो उसी टाइम लोकेशन आ जाएगी, ड्रेस आ जाएगा, हर किस्म का काम होगा, वारंटी के साथ मसला हल होगा। किसी भी चीज़ का काम करेंगे पैसे नहीं लेंगे, पैसे तब लेंगे जब आपकी गाड़ी का काम ओके हो जाएगा, आपकी तसल्ली होगी। तो किसी भी भाई ने करवाना हो तो भाई आप आके करवा सकते हैं। ओके, अल्लाह हाफिज़।